In the previous discussions, we have already discussed how a schedule, how the transactions inside there are certain schedules, means that will be view serializable or that will be conflict serializable, means transaction के अंदर कैसे schedules जो है serializable हो सकते हैं, serial order में हो सकता है. But those schedules will be recoverable or not, that's another important topic here. Because transaction के एक बार definition को हम clear करते हैं. Student, transaction comprises a sequence of operating consisting of read and write actions to the database. जिस भी database के अंदर certain time के अंदर sequentially read operations होंगे and there will be certain write operations also available there, that is certain transactions will be happening. And students, what is schedule? A sequence of all the operations by set of concurrent transactions, means एक transaction चल रहा है, another transaction is also happening. It may be in parallel transaction calling, because एक transaction के साथ साथ दूसरी transaction चल रहा है, या फिर एक complete होने के बाद दूसरा चल रहा है, right students? So that means a sequence of that operations by set of concurrent transactions that preserves the order of the operations in each of the individual transaction is called the schedule. एक कब दूसरा फिर तीसरा या एक के साथ दूसरे का चल रहा है तो शेड्यूल पे चल रहा है, एक पर्टिकुलर टास्क वाइज चल रहा है. नाउ हम उन्हीं ट्रांजेक्शंस को लेके वी आर डिस्कसिंग द टॉपिक ऑफ रिकवरेबिलिटी. अगर कोई ट्रांजेक्शन बीच में प्रॉब्लम होता है, सर्टेन फेल्यूर हैज बीन अराइज्ड, दैट टाइम व्हाट विल बी द रिकवरेबल क्राइटेरिया. तो स्टूडेंट्स सी द टॉपिक हियर एंड द नोट्स हैज बीन प्रोवाइडेड इन फ्रंट ऑफ योर वीडियो. यू कैन सी दैट that sometimes a transaction may not execute completely due to a software issue or system crash or hardware failure. Koi bhi certain problem aapke database ke sath happening ho sakta hai. Jab bhi hum kisi database ko open karke kuch kaam kar rahe hain students, that time there will be certain problems can be arise, like maybe software issue ho gaya, maybe aapka system crash ho gaya, maybe aapka hardware failure ho gaya. Due to those reasons, आपका transaction completely execute नहीं हो पा रहा है. And the failed transaction has to be rolled back. That time जो भी position में था student, वो abort हो जाता है. यानी कि आपका transaction fail होने का मतलब एक consistent state में आने का कोशिश करता है. That means that will be roll back the database. जो भी उसका previous position था, जिसको हम undo operation बोलते हैं. But some other transaction may also have value produced by the failed transaction. Student, ऐसा condition हो सकता है parallel case में आपका कोई एक transaction, suppose कीजिए T1 और T2, जैसे मैंने यहाँ पे एक example लिया है, तो suppose कीजिए T1 fail हो जाएगा but T2 is certain working. That means T1 has already failed but T2 is working. That certain type of conditions we will get रिकवरेबिलिटी ऑफ द शेड्यूल. जो भी आपके पोजिशन चल रहे, वट एवर द ट्रांजेक्शन आर हैपनिंग देयर शेड्यूलिंग टास्क, बट वी विल हैव टू रिकवर दिम. सो वी ऑल्सो हैव टू रोल बैक दोज ट्रांजेक्शन. दैट मीन्स आपने एक बार आपको सामने एक एग्जाम्पल है, देखिए स्टूडेंट्स देयर इज अ टेबल हियर वेयर द टू ट्रांजेक्शन आर हैपनिंग, वन इज T1 अनदर इज T2. मैंने आपको दिखाया T1 के अंदर जब भी कोई काम होगा स्टूडेंट, जब तक अपना काम कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक ट्रांजेक्शन आपका कमिट नहीं हो जाता. दैट मीन तब तक ट्रांजेक्शन आपका अल्टीमेटली बफर स्पेस में होता है. आप जानते हैं आपने एसिड प्रॉपर्टीज, आपको पहले की सम प्रीवियस वीडियोस में मैंने बताया, यानी कि उसमें आपका कुछ सर्टेन प्रॉपर्टी होता है, कुछ सर्टेन स्टेट्स होते हैं जिन स्टेट्स के जरिए हम ये जान सकते हैं कि एक ट्रांजेक्शन कब सर्टेनिटी, कब उसकी कंप्लीटनेस में आ सकते हैं.
यानी कि इस ट्रांजेक्शन का जो है कुछ डिफरेंट स्टेट होते हैं, कुछ एक्टिव होते हैं, कुछ पार्शियली कमिटेड होते हैं, कुछ फेल्ड होते हैं, कुछ एबोर्टेड होते हैं, समटाइम्स आर दैट इज कमिटेड एंड समटाइम्स दैट आर टर्मिनेटेड। स्टूडेंट उन्हीं प्रॉपर्टीज के कारण एक प्रॉपर्टी फेल्ड भी था, जिस फेल्ड केस के डिस्कशन कर रहे हैं उसमें रिकवरेबल कैसे हो सकता है। तो देखिए यहां एक टेबल है जहां T1 ने सबसे पहले डेटा को रीड किया, यानी कि ए डेटाबेस के अंदर सम डेटा आइटम है जिसको रीड किया। मैंने इस बफर स्पेस में ए की वैल्यू 16,500 लिया, सपोज कीजिए 6,500 यानी कि 6,500 एक वैल्यू है जो ए में स्टोर हो गया। नाउ वी आर डिक्रीजिंग द ए बाय 500, हम ए में जो भी वैल्यू था उससे 500 से माइनस कर रहे हैं, तो नाउ द नया वैल्यू दैट विल बी 6,500 माइनस 500 will be 6,000 in A, that will be in the buffer space. जब तक student हमने इस transaction को terminate नहीं कर देते तब तक अपना जो भी data है वो buffer में रहता है। अगर original data इस time में A में क्या है तो वो actual में 6,500 database में तो वही store है, but buffer में आपका 6,000 आया है। Now the write है, that means A में value 6,000 आ गया। अब इस operation की parallel में हमने T2 की operation चालू किया है students। T2 रीड ए कर रहा है तो रीड ए कब करेगा, यानी कि वो रीड ए जो कर रहा है वो राइट ए का डेटा रीड कर सकता है। तो राइट ए में जो आपका डेटा था स्टूडेंट्स दैट इज 6,000, तो T2 के अंदर भी आपका डेटा कितना आ गया, ए में 6,000 आ गया, क्योंकि ये डेटा जो ए में था वो रीड ए में पहुंच जाएगा। नाउ वी आर इंक्रीजिंग द वैल्यू ऑफ ए बाई 1,000, दैट इज ए विल बी 6,000 प्लस 1,000, क्योंकि आप ए का वैल्यू 6,000 है, तो नाउ ए का न्यू वैल्यू आपका कितना हो गया स्टूडेंट 7,000। एंड नाउ वी आर गिविंग द स्टेटमेंट लाइक राइट ए, दैट मींस ए में जो वैल्यू था वो राइट कर दो, दैट मींस 7,000 आ गया, एंड वी आर कमिट द वैल्यू, वी आर गिविंग द कमिट ऑपरेशन हियर। बट इसके बाद क्या हुआ स्टूडेंट्स, आपका ए का जो फेल्योर पॉइंट आ गया, इस फेल्योर पॉइंट का मतलब स्टूडेंट ये जो पूरा ऑपरेशन आपने किया था वो सब सिस्टम सब आपका क्या हो गया, अंडू हो जाएगा, यानी कि आपका रोल बैक हो जाएगा। रोल बैक का मतलब ये रीड ए जो भी, क्योंकि ये सब बफर में, तो ये रोल बैक होके पुराना स्टेटस में पहुंच जाएगा और ए को ढूंढने का कोशिश करेगा, ए का अल्टीमेट वैल्यू डेटाबेस में, लेकिन अभी तक आपका 6,500 ही स्टोर है, तो वही वैल्यू को वो रोल बैक करेगा। तो स्टूडेंट देखिए हम एक बार इस चीज को एक्सप्लेनेशन जो दिए हैं, वी आर गिविंग यू विद द सर्टेन स्टेप्स, द अबव टेबल 1 शोज अ शेड्यूल व्हिच हैज टू ट्रांजैक्शंस बिकॉज़ वन इज T1 द अनदर वन इज T2। नाउ T1 रीड्स एंड राइट द वैल्यू ऑफ ए एंड द वैल्यू इज रीड एंड रिटन बाय T2, व्हाटएवर द वैल्यू विल बी रीड, ए को पहले रीड किया, ए को राइट किया, देन T2 के अंदर जो रीड होगा वो ए का राइट किया वैल्यू को रीड करेगा, एंड T2 कमिट्स बट लेटर ऑन T1 फेल्स ड्यू टू फेल्योर। तो यहां पे आपका एटोमिसिटी जो प्रॉपर्टी होता है उसके अकॉर्डिंग वो रोल बैक हो जाएगा स्टूडेंट, दैट मींस T2 शुड ऑल्सो बी रोल बैक बिकॉज इट रीड्स द वैल्यू रिटन बाई T1, क्योंकि T1 की वैल्यू को, अब देखिए ये जो चीजें हैं ये सब डेटा कहां पे स्टोर है स्टूडेंट, बफर स्पेस में स्टोर है। आप कह सकते हैं T2 में तो वैल्यू अभी भी 7,000 आ चुके हैं, बट ये बफर में है, ओरिजिनल डेटाबेस में जो वैल्यू है, रोल बैक फेल्योर होते ही डेटा वापस अपना ओरिजिनल पोजीशन में पहुंच जाता है, दैट मींस उनका जो पुराना पॉइंट है वहां पहुंच जाता है, दैट मींस डेटाबेस के अंदर मेन वैल्यू ओरिजिनल वैल्यू दैट हैज बीन स्टोर्ड लाइक 6,500 एंड दैट वैल्यू ओनली विल बी कॉल्ड। That's why we have written here that T2 should also be rollback because it reads the value written by T1. But T2 cannot be rollback because it already committed. It already committed. So this type of schedule is known as irrecoverable schedule. ये recover नहीं हो पाया। इसने अपने डेटा को रिकवर नहीं कर पाया क्योंकि आपने यहां पे कमिट स्टेटमेंट लिख दिया था। इफ देयर इज नो कमिट स्टेटमेंट देन डेटा जो है वो ओरिजिनल डेटा को ले लेगा, यानी कि यहां जो डेटा है उसको टेम्पररी डेटा मिला है।
स्टूडेंट एक छोटा सा एग्जाम्पल हम लेते हैं इसके तरह ही। मान लीजिए दो स्टूडेंट एग्जाम में एग्जाम अपीयर होने आए हैं, एक स्टूडेंट फर्स्ट वन एंड सेकेंड वन। फर्स्ट वन ने मान लीजिए कॉपी में कुछ डेटा लिखा था, कॉपी में जो भी उन्होंने आंसर्स लिखे थे। सेकेंड के पर्सन उनको देख रखे थे वो उन्होंने क्या लिख रहे हैं और उसी को उन्होंने जो है लिखना शुरू किया है। यानी कि सेकेंड पर्सन फर्स्ट पर्सन को देख देख के लिख रहे हैं। अब मान लीजिए फर्स्ट पर्सन को बाद में जाके पता चला मैंने सब कुछ गलत लिखा, तो उन्होंने मिटा दिया अपना डेटा। बट इन्होंने कमिट कर लिया था यानी कि परमानेंट कर लिया, तो जो लिखा हुआ डेटा आया इनके पास वो लेकिन रॉन्ग डेटा है, बिकॉज इन्होंने को पता चल गया इनको तो कि मैंने गलत लिखा। इन्होंने तो मिटा के दोबारा प्रीवियस पोजिशन में पहुंच गया एंड अगेन वट एवर ही विल डू फॉर द नेक्स्ट ऑपरेशन, बट सेकेंड पर्सन के पास गलत डेटा रिप्रेजेंट हो रहा है, तो दैट इज इररिकवरेबल शेड्यूल है जो कि टेक्निकली रॉन्ग है। नाउ स्टूडेंट्स वी आर गोइंग टू डिस्कस विथ सर्टेन अनदर एग्जाम्पल विथ द इररिकवरेबल शेड्यूल हियर। स्टूडेंट द शेड्यूल विल बी इररिकवरेबल if tj needs to be updated value and ti and tj committed before ti commit. yani ki agar aisa recovery tab ho sakta hai agar ye jo commit humne pehli wali statement mein likhe the students in commit ko is commit ko agar main pehle likh leta jaise apne yahan pe commit likhe after that inhone commit kiya hai राइट। इन द फर्स्ट टेबल आप देखिए पहले T2 में कमिट विपुर आया था, आफ्टर दैट T1 कमिट किए। लेकिन अगर मैं T1 में कमिट पहले कर लेता और T2 की कमिट बाद में आता, जैसे कि मैंने अभी अभी सेकंड टेबल में आपके सामने डिस्प्ले करा रहा हूं, तो इस कंडीशन में स्टूडेंट आपका जो T2 है, जो आपका T2 है वो भी रोल बैक हो जाएगा ऑटोमेटिकली, दैट विल बी रिकवरेबल बिकॉज आपने जो कमिट ऑपरेशन अभी यूज में लिया है दैट हैज बीन यूज इन द फाइनल स्टेज। देखिए मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया है, सी द एक्सप्लेनेशन हियर ऑल्सो, द अबव टेबल T2 इन द सेकेंड केस राइट शोज अ शेड्यूल विद टू ट्रांजेक्शन T1 रीड्स द राइट्स ए and that value is read and written by the transaction T2, right? But later on T1 fails and due to this we have to roll back the T1 and T2 should be rolled back because T2 has read the value written by T1 and it has been not committed before T1 commits. क्योंकि T1 ने commit कर दिया पहली, T1 ने commit कर दिया, that means complete transactions जो है वो roll back हो गया। एसिड प्रॉपर्टी के जरिए एटोमिसिटी जो होता है दैट रीजन वो ट्रांजेक्शन क्या हो गया आपका रोल बैक हो गया यानी कि अंडू हो गया स्टूडेंट, मतलब 6500 जो है वो एक ही पास जो पुराना वैल्यू था वहां पे दोबारा पहुंच गया। मेरा जो एग्जांपल मैंने बताया था तो ऑब्वियसली उस एग्जांपल के कारण ये हुआ है कि जो T2 में जो कॉपी कर रहा था T1 से देख के उन्होंने भी दोबारा उस चीज को मिटा देंगे क्योंकि वो भी रोल बैक करने का सोचेगा बिकॉज कॉमिट स्टेटमेंट T1 ने पहले रिटर्न कर दिया T2 में उसके बाद किया। एज इट हैज नॉट कमिटेड बिफोर T1 कमिट्स वी कैन रोल बैक द ट्रांजेक्शन T2 एज वेल एंड सो इट इज रिकवरेबल विथ कैस्केड रोल बैक, दैट इज द कंसेप्ट ऑफ कैस्केडिंग। नाउ स्टूडेंट वी आर अगेन गिविंग यू द सेकेंड एग्जाम्पल like the rollback of the cascading schedule. See the second example here. The schedule will be recoverable with cascading rollback reads the updated value commit like updated value ti and commits to tj is delayed till commit of ti. student aisa hota hai ki agar hum yahan pe likh dete hain ki read a right see here read a A equals to A minus 500 and write A after that commit.
और अगर उसके बाद आपने T2 में रीडे शुरू कर रहे हो तो अब आपका जो है रोल बैक हो जाए, आपका रिकवरेबल जो है पूरी तरीके का शेड्यूल है। इसमें आपका आपने पहले यहाँ पे कमिट लगा दिया, दैट मीन्स आपका जो है इसके बाद फेल हो या नहीं हो, वट एवर द ऑपरेशन विल बी परफॉर्म इन साइड द T1, आपका कमिट हो चुका है, यानी कि डेटा पूरी तरीके से दोबारा लॉस नहीं हुआ, डेटा आपको वापिस मिल चुका है, एंड दैट टाइप ऑफ कंडीशन इज कॉल्ड कैस्केडिंग रोल बैक। That type of condition, students, is called cascading rollback. And this type of case, आपका जो है, इसके बाद हमने T2 case में आप देखिए, T1 में commit होने के बाद T2 में सारी certain operation किया है, इसीलिए buffer memory में finally आपका जो है यहाँ पे plus 1000 किया, यानी कि A का value बाद में 7000 इस पे भी show होगा। तो students, see here the above table T3 shows a schedule with two transactions. Transaction T1 reads and writes A and commits, and the value is read and written by T2. So this is the cascade less recoverable schedule. इसमें आपका cascading की जरूरत नहीं पड़ा, right? This is cascade less, क्योंकि आपने यहां पर पहले commit कर दिया और इसके बाद आपने जो है transaction को दोबारा T2 को शुरू किया। But ऊपर वाले में क्यों हुआ था, ऊपर वाले में आपका failure हो गया था, एंड फेलियर होने के बाद ये रोल बैक हो गया दोबारा पीछे जाके। तो कैस्केडिंग का, दिस इज द कैस्केडिंग केस एंड दिस इज कैस्केड लेस शेड्यूल रिकवरेबल। तो स्टूडेंट, आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड अबाउट हाउ द ट्रांजेक्शन विल बी रोल बैक एंड हाउ रिकवरेबल ट्रांजेक्शन विल बी हैपन। इफ देयर इज एनी क्वेरी यू कैन आस्क मी। थैंक यू।